हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो गाइस आज मैं आई हूँ लेडीज़ पार्क। ये ना मेरे घर के पास ही है। यू कैन सी द ग्रीनरी है, पूरे में ग्रीनरी है ना। वैसे मैं ऑफिस से ना सोच रही थी आते भी जाऊँगी, बट आज थोड़ा जल्दी ऑफिस से फ्री हो गए, संडे था ना। मैं सोचा चलो आज वीडियो बना लेते हैं। तो मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी काफ़ी टाइम से कि वीडियो यॉर्निंग इन पब्लिक प्लेसेस पार्क में। तो मैंने सोचा चलो यहाँ पे इससे अच्छी जगह कोई नहीं हो सकती, क्योंकि यहाँ पे सब जगह ग्रीन ही ग्रीन है। तो यहाँ पे वीडियो शूट करेंगे, फेस को कवर पे नहीं करना। तो मैं आपको दिखाती हूँ, देखो पार्क के यहाँ पे सारे में ग्रीनरी है। सब लोग बैठे हुए झूला झूल लोग बाग झूला झूल रहे। और जो वो आ रहा है, हेलो बच्चों, सी हेलो हेलो बोलो। शर्मा रहे हो तो गाइस बच्चे शर्मा रहे। देखो वो शर्मा रहे बच्चे। इतनी जोर से दिखा रही है ना ऑफिस में। आज हेडेक भी इतना हो रहा था ना। यहाँ पर सब मुझे ऐसे देख रहे हैं। कैसे भी पता नहीं क्या कर रही हूँ। और यहाँ पे ना कई सारे पार्क हैं। यहाँ पे ना कितना अच्छा वो आ रहा है ना। देखिए रहा एक यहाँ पे भी है, ये रहा। हाय, यहाँ पे ना 2-3 पार्क है मतलब। और यहाँ पे ना योगा भी होता है। गाइस किसी को कॉल करनी थी, बट मैं जानती नहीं, तो मैं ऐसे कैसे। जब मुझे ये देख रहा है कि मैं क्या वीडियो बना रही हूँ। और लुक एट माय इतनी जोर से नींद आने लगी ना। और सुबह जब ऑफिस गई थी देखो लुक। और अब ऑफिस से निकलने टाइम पे तो चलो अब आगे थोड़ा और आगे चलते हैं, वहाँ पे भी घूम के आते हैं। सारी इसी वाले एरिया में शूट नहीं करेंगे। ऑफिस वाले यहाँ पे आप क्या करेंगे? गाइस यहाँ खड़े होते हैं। वहाँ पे ने मेरे को भी 2 छोटी सी लड़कियाँ मिली। वो बोल रही क्या हुआ, पूछ लो 1000 कितना हुआ? 1000। हाँ 1000 होते 1000। हवाई ले लेके की फोटो खींचे जब भाई आ रही है। गाइस ये लोग खुश हो रहे हैं। बोले आपके कितने सब्सक्राइबर्स है? मैंने कहा 1000+। तो बोले 1000 कितने होते हैं? मैंने कहा 1000। बोले नाम बताओ।
यहाँ पे ना सब खेल रहे हैं, सब झूला झूल रहे हैं। यहाँ पे सब झूला झूल रहे हैं। बस झूले, आपने घर जा रहे हो? गाइस सब मुझे ऐसे देख रहे हैं जैसे पता नहीं मैं क्या कर रही हूँ, बट वो खुश भी हो रहे थे, वो ऐसे पूछ रहे थे नॉर्मली। वो ये बोल रहे थे कि आप जम्बाई ले लेके क्यों वीडियो बना रहे हो। नेक्स्ट वीडियो में फिर से बनाऊंगी, यहीं पे वो होगी गैंगटॉक इन पार्क। गाइस आती रही है जम्बाई एकदम, जब लोग तब आते हैं। मेरी आईज भी ऐसी हो चुकी पूरी वाटरी, पर कोई नहीं। गाइस सबसे बड़ा अजीब अजीब से रिएक्शन दे रहे हैं, कह रहे वीडियो बना रहे वो भी जम्बाई लेने की। टाइम है तो क्यों ना मैं दूसरी वीडियो भी आज शूट कर लेती हूँ। ठीक है ना, तो इस वीडियो को भी एंड करते हैं। मैंने आपको दिखाया हमारे आसपास का लेडीज पार्क, घर के आसपास का, और यहाँ पे ग्रीनरी कितनी है। और मैं इस वीडियो को ये एंड करती हूँ। मैं मिलती हूँ बहुत जल्दी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लॉट्स ऑफ लव फ्रॉम यूट्यूब, बाय बाय गाइस, लव यू ऑल।